ड्राई कफ और खराश के लिए 2 चम्मच काली मिर्च और एक छोटा सा टुकड़ा, बारीक टुकड़ा एक हल्दी का हमें ग्राइंडर में पीस लेना चाहिए। पीसने के बाद हमें एक शीशी में डाल के रख लें। उसमें ग्रेटेड अदरक, कूटी हुई अदरक नहीं, एक छोटा टुकड़ा हमें ग्रेट कर लेना है। और ग्रेट करने के बाद उस टुकड़े में से हमें अच्छी तरह से रस को निचोड़ लेना है, जो हमें उस काली मिर्च के पाउडर में डाल लेना है। उसके बाद 1 चम्मच शहद, 1 चम्मच शहद लेंगे और 1 चम्मच शहद भी उसमें डाल लेंगे। उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। उस डिब्बी को बंद करके रख लेंगे। दिन में 8-10 बार, आते जाते जब भी हमें मौका लगे 8-10 बार दिन में उसको चाटना है। उसको हमें खाना नहीं है। इस तरह से हम उंगली भरेंगे और उंगली भर के हम उसको जीभ पर लगा लेंगे और फिर उसको इस तरह से चाटना है। तो 8-10 बार दिन में ये करेंगे तो निश्चित ही आपका जो गले का खराश है वो ठीक हो जाएगा। ये चाटने के बाद भी कोशिश करें कि पानी उस पर ना पिएं, क्योंकि ये गर्म तासीर की चीज़ें हैं और एकदम हम जैसे ही पानी पीते हैं तो हमें और भी ज़्यादा प्रॉब्लम होने के चांसेस हो जाते हैं। आने वाली वीडियोज़ में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए सादर प्रणाम। आरोग्यवान भवतु।